छोटा सा गांव था जहां मिट्टी की खुशबू और सादगी में जीवन बसता था। उसी गांव में रहती थी एक माँ, सरला। उसका एक ही बेटा था, आरव। सरला के लिए आरव ही उसकी पूरी दुनिया था। वह दिन रात मेहनत करती, खेतों में काम करती, दूसरों के घरों में भी मदद करती ताकि उसका बेटा पढ़ लिख कर एक अच्छा इंसान बन सके। आरव बचपन से ही होशियार था, माँ की मेहनत को समझता भी था। लेकिन जैसे जैसे बड़ा हुआ, उसके सपने भी बड़े होते गए। वह शहर जाना चाहता था, बड़े कॉलेज में पढ़ना चाहता था और एक अच्छी नौकरी पाना चाहता था। सरला ने कभी उसे रोका नहीं। उसने अपने गहने तक बेच दिए ताकि आरव की पढ़ाई में कोई कमी न रह जाए। समय बीता, आरव शहर चला गया। शुरू शुरू में वह हर दिन माँ से बात करता, उसकी तबीयत पूछता, अपने दिन की बातें बताता। लेकिन धीरे धीरे वह अपनी नई जिंदगी में इतना व्यस्त हो गया कि माँ को फोन करना भी कम हो गया। सरला हर शाम दरवाजे पर बैठकर बेटे के फोन का इंतजार करती, लेकिन कई दिन बीत जाते और फोन नहीं आता। गांव के लोग कहते, सरला, अब तेरा बेटा बड़ा आदमी बन गया है, उसे कहाँ फुर्सत होगी। सरला मुस्कुरा देती, नहीं, मेरा बेटा ऐसा नहीं है, बस काम में व्यस्त होगा। एक दिन सरला बहुत बीमार हो गई। उसके पास इलाज के पैसे भी नहीं थे, लेकिन उसने किसी से कुछ नहीं कहा। बस हर दिन आस लगाए रहती कि शायद आज आरव का फोन आए। आखिरकार उसने खुद ही हिम्मत करके आरव को फोन किया। फोन उठा, लेकिन आरव किसी मीटिंग में था। उसने जल्दी से कहा, माँ, अभी मैं बहुत बिजी हूँ, बाद में बात करता हूँ, और फोन काट दिया। सरला की आंखों में आंसू आ गए, लेकिन उसने खुद को समझाया, मेरा बेटा काम कर रहा है, उसकी सफलता ही मेरी खुशी है। कुछ दिन बाद गांव में खबर आई कि सरला की तबीयत बहुत खराब हो गई है। पड़ोसियों ने आरव को फोन किया। यह सुनकर आरव के पैरों तले जमीन खिसक गई। वह तुरंत गांव के लिए निकल पड़ा। जब वह घर पहुंचा तो माँ बिस्तर पर लेटी थी, बहुत कमजोर, लेकिन आंखों में वही ममता भरी चमक थी। आरव को देखते ही उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ गई। आरव माँ के पास बैठ गया, उसके हाथ पकड़कर रोने लगा। माँ, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें समय नहीं दे पाया। सरला ने धीमे से कहा, बेटा, माँ कभी अपने बच्चे से नाराज नहीं होती, बस खुश रहो। और उसकी आंखें धीरे धीरे बंद हो गईं। आरव की दुनिया वहीं रुक गई। उसे समझ आया कि जिस माँ ने उसके लिए सब कुछ त्याग दिया,